ये देखिए बहुत तेज़ी से आवाज़ आ रही है। और ये वाला कनेक्टर भी मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ। तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। आज हमारे पास में आया है एक माइक्रोवेव, ये वाला। इस माइक्रोवेव में प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये आवाज कर रहा है। तो अभी हमें ये देखना है कि इसमें आवाज क्या चीज कर रही है। कई सारे दोस्तों ने मुझे कई बार कमेंट में भी ये बताया कि हमारा माइक्रोवेव जो है बहुत ज्यादा आवाज करता है, तो उसमें किस चीज की आवाज आती है। तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल होने वाला है, बिना स्किप करे देखिए, ताकि आपके कस्टमर हो या आपके पास में माइक्रोवेव हो, उसमें अगर आवाज आ रही है या कस्टमर कोई कहता है कि हमारे माइक्रोवेव में आवाज आ रही है, तो आप भी समझा सको कि आखिर उसमें आवाज क्यों आ रही है, किस वजह से आ रही है। तो देखिए, मैंने माइक्रोवेव को तो पहले से खोल के रखा हुआ है। मैं क्या करता हूँ, एक बार स्विच ऑन कर लेता हूँ यहाँ से। अब इसके बाद में मैं इस बटन को मैं स्टार्ट करता हूँ। तो आप ध्यान से सुनना कि आवाज किस चीज़ की आती है। ये देखिए बहुत तेज़ी से आवाज़ आ रही है, और ये आवाज़ आ रही है इस पंखे की। ये जो पंखा है ये जाम हो रहा है, इस वजह से इसमें आवाज़ आ रही है अलग अलग तरीके की। तो आप देखिए, मैं पंखे की वायर हटाऊंगा तो अब आप देखना कि इसकी आवाज़ कितनी साइलेंट हो जाती है। तो ये मैं इसे स्टॉप कर दिया है। एक बार मैं स्विच ऑफ करता हूँ। तो देखिए, ये है पंखे की वायर। इसे मैं यहाँ से इस कनेक्टर में से ही निकालता हूँ। ये देखिए, ये मैंने एक वायर निकाल दी। अब ये पंखा नहीं चलेगा। अब मैं वापस स्विच ऑन करता हूँ। ये मैंने स्विच ऑन किया। अब देखना, इसमें पंखे की आवाज़ जो है नहीं आएगी, क्योंकि पंखा चलेगा ही नहीं। मतलब पूरे माइक्रोवेव में आवाज़ ही नहीं आएगी। देख रहे हो, अगर हम बिना पंखे के इसे ज़्यादा देर चला देंगे ना, मैग्नेट्रॉन है ये खराब हो जाएगा। अगर ये पंखा नहीं होगा तो ये मैग्नेट्रॉन बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा और ख़राब हो जाएगा। इसलिए ये पंखा लगाना बहुत ज़रूरी होता है माइक्रोवेव के अंदर। और ये आप कोई भी मॉडल का माइक्रोवेव ले लीजिए, इन्वर्टर मॉडल ले लीजिए या नॉन इन्वर्टर लीजिए, आपको ये पंखा लगा हुआ ही मिलेगा। तो आपने देखा कि इसमें बिल्कुल आवाज़ नहीं आई। सिर्फ ट्रांसफार्मर की आवाज़ जो है हर माइक्रोवेव में आती है। गुई करने की जो हमिंग साउंड है वो हर माइक्रोवेव में आपको सुनने को मिलेगी। तो उसका तो कोई इलाज नहीं है। अब देखिए, मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि आवाज़ किस किस चीज की वजह से आती है, ये आप ध्यान से समझ लीजिए। आवाज आती है ट्रांसफार्मर की वजह से। अगर ट्रांसफार्मर बॉडी शॉर्ट हो गया है, या इसमें कैपेसिटर खराब हो गया है, या इसमें डायोड खराब हो गया है, तो उस वजह से ये ट्रांसफार्मर आवाज करने लगता है और धुआं भी निकलता है। तो उस कंडीशन में आपको डायोड और कैपेसिटर को चेक करना पड़ता है। अगर दोनों में से कोई भी एक चीज खराब है तो आपको उसको रिप्लेस करना पड़ेगा। डायोड और कैपेसिटर को कैसे चेक करना है, इससे रिलेटेड हमने वीडियो बनाया है, ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, या प्ले लिस्ट में जाकर के माइक्रोवेव से रिलेटेड जितने भी वीडियो बना रखे हैं प्लेलिस्ट में, वो जाकर के देख सकते हैं। उसमें आपको मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं उसकी लिंक दे दूंगा, वहां पे क्लिक करके भी आप उसे देख सकते हैं। और उसके बाद में अगर मैग्नेट्रॉन में कोई प्रॉब्लम आ गई, मैग्नेट खराब हो गया या कुछ हो गया, तो ये मैग्नेट्रॉन भी हमिंग की साउंड करता है, बहुत ज्यादा आवाज करता है। मैग्नेट की वजह से होता है, और मैग्नेट अगर टूट जाए या तड़क जाए तो ये बहुत ज्यादा आवाज करने लगता है। तो उस कंडीशन में आपको ये मैग्नेट्रॉन चेंज करना पड़ेगा। और अंत में आ गया ये पंखा। तो ये पंखे की वजह से भी आवाज आती है। तो ये इस माइक्रोवेव के अंदर सिर्फ ये 3 चीजें होती है जिसके वजह से आप इरिटेट हो जाते हैं कि इसके अंदर आवाज क्यों आ रही है। जब नया नया खरीदते हैं तब तो बिल्कुल साइलेंट चलता है, और कुछ दिनों के बाद में जो आवाज आती है वो इन तीनों में से किसी एक चीज के खराब होने की वजह से आवाज आती है। तो उसे आपको इसे खोल के चेक करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि आखिर कौन सी चीज इसमें खराब है। और याद रहे कि बिना पंखे के माइक्रोवेव को ज्यादा देर बिल्कुल नहीं चलाना चाहिए। कुछ सेकंड चला सकते हैं, मिनट नहीं चला सकते। मैग्नेट्रॉन खराब हो जाता है अगर पंखा चालू नहीं रहा तो चलो, अब मैं इस पंखे को बाहर निकालता हूँ और इसे चेक करता हूँ कि क्या ये रिपेयर हो सकता है। अगर ये रिपेयर हो सकता है तो इसे हम रिपेयर करेंगे। अगर ये रिपेयर नहीं हो सकता तो इसके साथ का नया पंखा लाके हम इसमें लगा देंगे। तो चलो, अब मैं आपको बताता हूँ कि ये पंखा कैसे खोलते हैं। तो सबसे पहले इसे स्विच ऑफ करना है, प्लग बाहर निकाल लेना है। उसके बाद देखिए, यहाँ पे एक स्क्रू लगा हुआ है। ये पंखा सिर्फ उसी के ऊपर हैंग हो रखा है, तो पहले हमें ये स्क्रू निकालना पड़ेगा। उसके बाद ये जो पीसीबी लगी है इस ब्रैकेट के ऊपर, इस पीसीबी को हमें हटाना है। इसके ऊपर भी स्क्रू लग रहे हैं, तो ये स्क्रू मैं निकाल लेता हूँ। और ये वाला कनेक्टर भी मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ। देखिए, यहाँ से ये मैं कनेक्टर निकाल रहा था तो ये देखिए मेरी उंगली कट गई। तो ये वाली जो चीजें होती है ना इसके अंदर, माइक्रोवेव के अंदर, ये बड़ी तीखी होती है। इसलिए कोई भी कनेक्टर या कोई भी चीज लगाते निकालते समय ध्यान से निकालिए। ये देखिए मेरी उंगली कितने बुरी तरह से कट गई है, अब इसमें से खून निकल रहा है। तो अब मैं इस पे बैंडेड लगा दूंगा, लेकिन ये आपको चीजें ध्यान से करनी है। तो चलो, ये मैं इसे निकाल लिया हूँ। पहले मैं इस पे बैंडेड लगा देता हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने इस पे बैंडेड लगा दिया। ओके, इसमें एक और पेच है। ओके सॉरी, यहाँ पे भी एक पेच है, ये रह गया मेरे
ना निकालना। तो ये चीजें ध्यान देने वाली है कि आप जब भी कोई चीज निकाल रहे हो तो पेचों को ध्यान देना कि आपने कौन कौन से पेज निकाले नहीं निकाले। ये मैंने देखा नहीं और यही मैंने यहाँ से निकाल लिया। तो ये देखिए अब ये आराम से बाहर आ जाएगा। ये देखिए ये आ गया है बाहर। अब इसके अंदर क्या होता है कि ये जो पंखा है ना सिर्फ इतना होता है, ये पंखा हम चेंज कर सकते हैं। और कई बार क्या है कि ये पंखे रिपेयर भी हो जाते हैं। ये जो बना हुआ है ना पंखा जिसके अंदर, यहाँ पे इसकी सफाई कर देते हैं और इसमें ग्रीस व्रीस लगा लेते हैं तो ये पंखा सही भी हो जाता है। तो लेकिन हम इसे पहले चेक करेंगे सही होने लायक है या नहीं। तो इस पंखे को निकालने के लिए हम ये 2 स्क्रू बाहर निकालेंगे और ये जो फैन है इसे भी हम यहाँ से बाहर निकाल लेंगे। और मैं आपको बता दूं कि पंखा शायद पहले रिप्लेस हुआ है। ये हमने पंखा यहाँ से निकाल दिया है। अब यहाँ से हम ये 2 पेच निकाल के इसे बाहर निकाल देंगे। ये देखिए ये पंखा यहाँ से निकल गया। इसे मैं साफ़ कर लेता हूँ थोड़ा। ये यहाँ से मैंने इसे साफ़ कर लिया। अब एक बार इसे यहाँ से खोल लेते हैं और चेक करते हैं कि ये रिपेयर हो सकता है या नहीं हो सकता है। तो देखिए ये हमने पंखा यहाँ से निकाल दिया है और इसके अंदर है ये बुश। ये देखिए बिल्कुल छोटा सा बुश है, इस बुश के ऊपर ही ये घूमता है। और ये है इसकी शाफ्ट। तो मुझे शाफ्ट खराब होती हुई कहीं से नजर नहीं आ रही, ना ही इधर से। हाँ इधर से थोड़ी सी खराब हो गई है, घिस गई है, क्योंकि इसका ये जो प्लास्टिक वाला ये जो बुश है इसके वजह से घिस गई है। तो हम इसमें अगर ग्रीस लगा देंगे तो शायद ये काम कर जाएगी। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं कि ये बुश सही है या नहीं। और मैं आपको बता दूं कि इस साइज के अगर बुश मार्केट में ढूंढने जाएंगे तो इस साइज के बुश भी मिल जाते हैं, लेकिन बहुत मुश्किल होता है और बहुत कम लोग इस साइज के बुश रखते हैं। ये बहुत ही छोटा साइज का बुश है। चलिए मैं इस बुश को मैं निकाल के दिखाता हूँ आपको। ये निकल जाएगा। हमें यहाँ से इसे थोड़ा सा ऊपर उठाना है और सेम इधर से भी ऐसे ही। और ध्यान से कि हाथ पे लगे नहीं। ये हमने इसे निकाल दिया है। तो इसके अंदर ये जो कॉटन है, ऑयल कॉटन, जिसमें ऑयल जमा हुआ रहता है, तो ये पूरा के पूरा सूख गया है। इस वजह से ये बुश जो है पूरी तरह से खराब हो गया। तो अब हम क्या करेंगे कि ये ऑयल कॉटन जो है, हमारे पास में ऑयल कॉटन पड़े हुए हैं, हम एक ऑयल कॉटन बना के इसे यहाँ पे एडजस्ट करेंगे। और ये देखिए ऑयल कॉटन पूरी तरह से सूख गया है, पूरा सूख गया है ऑयल कॉटन। इस वजह से ये आवाज आ रही है। देख रहे हो छोटा सा बुश है, बिल्कुल छोटा, बिल्कुल पिद्दी सा बुश है। ऑयल कॉटन लगा के गीला करके वापस लगा देंगे तो ये फैन काम कर जाएगा। अभी हम इसी को ही रिपेयर करके वापस हम लगाने वाले हैं। तो चलो मैं ऑयल कॉटन निकालता हूँ और इसमें अभी लगा के एडजस्ट करता हूँ, ग्रीस लगा के सही कर देता हूँ। और यहाँ पे है मेरे पास में ऑयल कॉटन। तो ये वाला ऑयल कॉटन को हम काट के इसको एडजस्ट करेंगे। और इसे इस कॉइल को ध्यान से इस्तेमाल कीजिएगा। अगर इसमें से कोई भी एक तार अगर स्क्रैच पड़ गया या कुछ हो गया तो ये आपका फैन खराब है, फिर तो आपको नया ही लगाना पड़ेगा। और इसके अंदर भी आपको सफाई कर लेनी है इसके स्टार्टर में। तो ये तो हम कपड़े से कर सकते हैं ऐसे। इसे हम साइड में रखते हैं बिल्कुल संभाल के। इसके हिसाब से हमें ये कॉटन काट लेना है। ये देखिए मैंने इसके हिसाब से तो काटी है। ये हमने यहाँ पे एडजस्ट तो किया है, देखे होता है कि नहीं ढंग से। ये मैंने इस पे लगा दिया है। ये हमने इसे यहाँ पे इस तरह से लगा दिया है। तो ये बिल्कुल एडजस्ट हो गया है। ऑयल कॉटन थोड़ा थोड़ा बाहर निकलेगा तो भी चलेगा, बस ऑयल से भीगा हुआ होना जरूरी है ये। तो अब इसे फटाफट यहाँ से पंच कर देते हैं। पंच करने के लिए प्लायर का इस्तेमाल करें। ये मैंने यहाँ से इसे दबा दिया, ये हो गया यहाँ पे रेडी। तो ये देखिए मैं कपड़ा यहाँ पे रखता हूँ और ये है हमारा ऑयल। तो इसे हमें बस भिगाना है अच्छे से। ये देखिए इसने ऑयल पी लिया है, कॉटन हमारा अच्छे से भीग गया है। और ये है हमारे पास में ग्रीस को हमें क्या करना है कि पीछे वाले हिस्से में ग्रीस लगानी है हमको। ये मैंने ग्रीस लिया और यहाँ पे पीछे वाले हिस्से में इसमें लगानी, ये आवाज़ ना आए बस। ये हो गया इसके अंदर ग्रीस हमने इस पे लगा दी। और थोड़ी सी ग्रीस हम जो है इसके ऊपर भी लगा देते हैं। उसके बाद हम इसे यहाँ पे लगा के और इसे हम यहाँ पे लगा देते हैं। और अब इसके पेच लगा देते हैं फटाफट। तो ये हमने इसमें लगा दिया है और ये अब घूम भी रहा है और बढ़िया फ्री लग रहा है मेरे को। अब मुझे नहीं लगता कि इसमें आवाज आएगी, लेकिन फिर भी हम इसे चला के देखेंगे तभी हमको बराबर पता चलेगा। तो चलो मैं इसे वापस इसके ऊपर लगा देता हूँ। तो ठीक है, अब मैंने इसे लगा दिया है। अब मैं इसे चालू करता हूँ। अगर ये पंखा आवाज नहीं कर रहा है तो हम इसी को ही रहने देंगे। अगर ये पंखा आवाज करेगा वापस से तो हम इसे निकाल देंगे। लेकिन उससे पहले सेटिस्फाइड हो जाइए, 10 बार चला करके बंद चालू कर करके देखिए, तभी आपको समझ में आएगा कि ये पंखा वाकई सही से हुआ है या नहीं हुआ। अगर ये 10 बार में भी बिल्कुल ठीक चल गया तो इसका मतलब ये है कि बढ़िया वर्क करेगा। तो चलिए अब मैं इसे चालू करता हूँ और आप ध्यान से सुनिए इसमें आवाज आती है या नहीं आती है। तो ये 1 2 3 टने, देखा बिल्कुल साइलेंट हो चुका है, आवाज नहीं आ रही है। देखिए अब मैं आपको इसे पास से दिखाता हूँ वापस। और ये मैंने यहाँ से बटन चालू किया, देखिए बिल्कुल आवाज नहीं आ रही, बिल्कुल नॉर्मल तरीके से चल रहा है, जैसे पहले नया नया लाए थे तो ऐसे चल रहा था, उस तरह से चल रहा है। और ये देखिए मैं इसे स्टॉप करता हूँ, ये देखिए
आराम से रुक रहा है, बिल्कुल आवाज नहीं आ रही। जब हम पहले बीच में इस तरह से यूं घुमा रहे थे ना, तब भी आवाज कर रहा था ये। तो देखा दोस्तों कि किस तरह से हमने इसे रिपेयर किया, बिल्कुल सिंपल और सरल तरीका है। अगर आपके पास में भी इस तरह से माइक्रोवेव रिपेयरिंग के लिए आता है, पंखे की प्रॉब्लम है, तो आप भी इस तरह से उसी पंखे को रिपेयर कर सकते हो। कई बार क्या है, पंखा मिलता भी है और नहीं भी मिलता है। कई बार क्या है, 3 वायर वाला पंखा भी लगा हुआ होता है। अब जैसे कि इसमें 2 वायर वाला पंखा लगा हुआ था, तो ऐसे में 3 वायर वाला भी पंखा होता है जिसमें 3 तारें लगी हुई होती है। और वो एक तार जो होती है हरे कलर की, आपने देखी होगी, हरे कलर की या व्हाइट कलर की, जो नीचे प्लेट के लिए मोटर होती है ना, उसको सीरीज में करंट देने के लिए वो तार लगी हुई होती है। जब कभी भी आपके पास में इस तरह का माइक्रोवेव आए जिसमें पंखे में 3 वायर लग रही है, तो आप उससे चेक कर सकते हो कि वो जो तीसरी वायर होती है ना, सीरीज के जरिए नीचे प्लेट वाली जो मोटर होती है घूमने वाली, उसमें जाकर के वो लगती है। क्योंकि कई ऐसी मोटर आती है जिसमें 80 वोल्टेज, किसी में 160 वोल्टेज ऐसे लिखा हुआ होता है ना, वो वोल्टेज जब सीरीज के जरिए देते हैं ना, तो वो वोल्टेज डाउन हो जाता है, तो उसी के जरिए उसको मिलता है। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया, और उम्मीद है कि आपको ये भी समझ में आ गया कि माइक्रोवेव में आवाज किस किस वजह से आती है। और उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया कि पंखा जो है माइक्रोवेव का, उसे कैसे रिपेयर कर सकते हैं। बिल्कुल सिंपल और सरल तरीका था। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल रहा है। तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, और चैनल पर नया हो तो नीचे लाल बटन है सब्सक्राइब का, उसके ऊपर क्लिक कर लीजिए और घंटी का बटन दबाइए। जब भी नया वीडियो डालेंगे तो आपको हर वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमेशा अपना और अपनों का ख्याल रखिए। ऑलवेज कीप स्माइलिंग। जय हिंद।